नमस्कार दोस्तों, देसी गोट फार्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमने बकरियों को बोरे का पाला डाला है क्योंकि पानी का मौसम हो रहा है बहुत तेज़, इसलिए हमने सोचा कि इनको डाल दें वरना बारिश आ जाएगी। इसलिए बारिश में गीला नहीं खाती, इसलिए हमने इनको पहले डाल दिया है। तो ये पाला खा रही है बहुत ज़बरदस्त तरीके से ऊपर चढ़ते हुए। देखिए कितना ऊंचा है, इतनी ऊंची जगह पे डाला है जिससे बकरियाँ बिगाड़े नहीं, अच्छे से खा ले। देखिए मज़ेदार तरीके से खा रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।